Hi, Akansha. First of all, I would like to introduce myself. I'm Sakshi. I'm from E24 and I've interviewed you during the Netflix thing. And I really wanted to interview you. I've been like after people, I want to interview because I think you were fab in the movie. It didn't feel like that you have debuted as such. I've got that, and I'm every time someone says it, I'm like, yay. It's the best thing to hear. You know, another thing I can relate with you is because as you always wanted to be an actor, I always wanted to be a journalist. And, right. You know, that day in the interview, you were telling me it took you some time to get here. It happened with me as well. So I was like, yes. I get you, girl. It's okay. Right. People are so quick to judge. Chagal, I said, listen, you don't know me. You don't know my life. I don't even explain myself to you, but shut up. Like, just keep quiet. But yeah, so I think it's better when it's a long time coming. You kind of like know, like you give your all on your first shot. So you give your all, and the marks are secret. You don't like fly exams. Like you have wait. Yeah, exactly. Like I knew I didn't have, like, you know, people keep asking, like, you know, don't you think, did you think, you know, two times ke bold role hoga, or did you think two times ke it's not the quintessential? I said, listen, I didn't have that luxury. I didn't go like, nahi, main agli film mein dekhungi. I said, listen, I got this one shot, I needed to kill it. And I didn't care aage peeche what, you know. Okay, let's begin with the interview. Hindi mein karenge, hamara channel Hindi hai. Akansha, bahut bahut badhai aapko. अच्छा परफॉर्मेंस और गिल्टी ट्रेंडिंग ऑन नेटफ्लिक्स, लाइक एवरीडे मैं देख रही हूं गिल्टी कर रहा है. यस, इट इज स्टिल ट्रेंडिंग. सो वर यू एक्सपेक्टिंग इतना मैसिव सक्सेस? आई डोंट थिंक कोई एक्सपेक्ट करता है, बट आई वाज होपिंग एंड प्रेइंग. Obviously, as everybody does, because you work for so long, for like a year or more on a film, so you have like, you and I put all my eggs in this basket. I knew this was my time, I need to prove myself. So of course we all were like, oh, everyone should love it, but we didn't expect, I don't think anybody expects this, because then it's like, if you're expecting itna success, then khatam. You know what I mean? You're just like hoping for it to happen. So I guess we all were like taken aback with, I think it's been 40-45 days and it's still on number 7 right now. So I'm too happy. I'm like so excited with the response, because I've been dreaming about this my whole life. You know, and my dad, like, he's like, I've been dreaming my whole life. People will call me and say, tumhari beti itni achhi thi, you know, itna achha kaam kiya. So I think I've just been dreaming for it to happen, and now it's happened. So yay. बहुत अच्छी बात है, बिकॉज यू नो सबको करण जौहर के साथ काम करना होता है. आप कहा आपने इंटरव्यू में कि यू ऑलवेज वांटेड टू वर्क विद हिम, बट इंटरेस्टिंग इज कि आपने उनकी प्रोडक्शन में डेब्यू किया, बट इट इज नॉट लाइक अ टिपिकल करण जौहर फिल्म. इट इज सो डिफरेंट की बात फिल्म से. तो जब करण जौहर जी ये प्रोजेक्ट आपके पास लेके आए, मुझे कुछ शौक थी, अरे ये फिल्म बना रही, आई एम इंप्रेस्ड. मेरे को क्या लगता है कि करण नोज द पल्स ऑफ द पीपल, तो उन्हें पता है कि एग्जैक्टली क्या चल रहा है, यू नो, और क्या लोगों को चाहिए. और अभी जो चल रहा है गुड कंटेंट, यू नो, और ऑब्वियसली इफ करण डजंट नो दैट हु विल, यू नो, क्योंकि सब इतना अच्छा कंटेंट, इतना रियल कंटेंट अभी अब्सॉर्ब कर रहे हैं. तो आई थिंक करण ऑलवेज इज वन स्टेप अहेड ऑफ द पीपल, लाइक यू नो ही नोज व्हाट एवरीबॉडी वांट्स. तो ये धर्मार्थ का फर्स्ट यू नो ऑनलाइन प्रोजेक्ट था, और आई रिमेम्बर वो रीडिंग, हमारे पहले रीडिंग के लिए आए थे, और यू नो ही एंटर्ड एंड ही जस्ट सेड, यू नो, all hail good content, you know, good content is what will take us ahead. So I guess sabko pata hai, this is the next way, ye aisa content, aisi stories, aisi characters chal rahi hain, you know, OTT pe. So I think it was the obvious next, logical next step for Dharma, you know. एक अच्छी चीज ये भी, बिकॉज ये नेटफ्लिक्स पर है तो काफी इंटरनेशनल ऑडियंसेस भी देख पाई होंगी, तो आपको कहीं से मैसेजेस आ रहे हैं, लाइक जो इंडियंस नहीं है उनसे मैसेजेस आ रहे हैं? यस यस, तो पहला मैसेज आई थिंक हमारे डायरेक्टर ने हमारे ग्रुप में भेजा था, हांगकांग से ऐसा कुछ, और शी सिंह पता नहीं क्या बोल रहे हैं, बट ये सो आई सेड ओके, ये बिकॉज़ वी सॉ 4 स्टार्स एंड सम समथिंग. देन मेरे को ब्राजील से बहुत सारे मैसेजेस आ रहे हैं, व्हिच इज वेरी वियर्ड, बिकॉज आई डिडंट थिंक के इंडियन कॉन्टेंट ब्राजील में इतना चलेगा, पर बहुत सारे ब्राजीलियंस ने ट्वीट किया है, मेरे को डीएम किया है, मेरे को फॉलो कर रहे हैं. सो दैट इज वन थिंग. हांगकांग में, सिंगापुर से बहुत लोगों ने मैसेज किया, पाकिस्तान से बहुत लोगों ने मैसेज किया है. तो आई थिंक एज एन एक्टर आपको क्या चाहिए कि लोग आपका काम देखे, और लोग
मेरा काम देख रहे हैं, तो आई थिंक वो नेटफ्लिक्स पे ही हो सकता था, यू नो. जब आपने ये फिल्म बन गई और आपने आपको देखा, तो आप ऑब्जेक्टिव थी कि ये फिल्म अच्छी बनी या फिर यू वर जस्ट सपोर्टिंग इट योरसेल्फ बिकॉज़ आप तो यू मस्ट बी नो मैं अच्छे से रहूं. करेक्ट. तो आई थिंक हर कोई एक्टर, मैंने और कियारा ने भी ये डिस्कस किया था कि जब अपना काम पहली बार देखता है, सिर्फ खुद को ही देखता है, यू नो. सो मी एंड कियारा बोथ हमने सेपरेट अलग अलग पहली बार पिक्चर देखी थी, एंड वी बोथ आर लाइक ऑब्वियसली हम तो खुद को ही देखेंगे, सेकंड टाइम वी विल डिस्कस द फिल्म, यू नो. पर ऐसा नहीं हुआ बिकॉज जब मैंने मेरा देर दो नैना भी गाना पहली बार देखा था, आई वॉज ओनली लुकिंग एट माई सेल्फ. जब मैंने ट्रेलर भी पहली बार देखा था पिक्चर का, आई वॉज ओनली लुकिंग एट माई सेल्फ. पर पिक्चर इतनी इंग्रॉसिंग थी और इतनी यू नो थ्रिलिंग थी कि आई डोंट थिंक एनी ऑफ अस हैड एनी टाइम टू थिंक अबाउट अवरसेल्फ्स, यू नो. मैं सोच रही थी कि मैं सोचूंगी मैं कितने सीन्स में हूँ, मैंने क्या किया, यू नो ऑल दैट ऑब्वियस जो थॉट्स आती हैं, कुछ नहीं. मैं बस पिक्चर में ऐसी थी. और मैंने और गुरफते ने साथ में देखा था पहली बार, एंड देन वी बोथ वॉक्ड आउट ऑफ द यू नो द डबिंग रूम और हम एक दूसरे को देख रहे हैं, एंड ही इज लाइक, तो आई सेड यू से, ही सेइंग पता नहीं, आई सेड सेम पता नहीं, लाइक वी डिडंट नो, वी न्यू इट वाज अ गुड फिल्म बट वी डिडंट वांट टू से इट येट बिकॉज इतनी जल्दी. और हम दोनों ऐसे, हम खुद को ज्यादा क्रेडिट नहीं देते हैं इतनी जल्दी, यू नो. और मैं तो वैसी हूँ बिकॉज आई डिडंट वांट टू लाइक count my eggs before they hatch. So, sab bol rahe the ki, you know, what did you think? I said, pata nahi. So, sab dar gaye the ki, okay, shit, is it a bad film? Because ye kuch bol rahi nahi hai. Par phir sab ne dekha and they said, what were you silent for itne time? I said, I needed y'all to say it. I didn't want to be the one saying it, you know. So, I had an inkling ki picture achhi hai, but I didn't want to be too sure, you know. You know, sab log lockdown mein hai. And आपके आई एम श्योर कि उसके बाद गिल्टी के बाद लाइन से प्रोजेक्ट्स आ गए होंगे, बट नाउ यू हैव टू वेट टिल एनी अदर सीजंस पर ऐसा हो गया. डेफिनेटली कोई मैंने यू नो कोई जर्नलिस्ट ने मेरे को पूछा कि वो यू नो आपका तो लाइफस्टाइल नहीं है लाइक यू नो एवरीडे बीइंग ऑन शूट्स एंड ऑल, सो ये क्वारंटाइन इतना टफ नहीं होगा. आई सेड उल्टा है मेरे लिए, क्योंकि आई थिंक जो लोग हर टाइम सेट पे होते हैं, ओके मे बी इट्स अ गुड ब्रेक फॉर देम और नॉट, पर मेरे लिए मैंने फाइनली शुरू किया है और आई वाज रेडी टू गेट बैक ऑन सेट और मेरे को अभी वापस घर पे बैठना है, तो इट्स अ बमर फॉर मी. पर आई गेस इट्स व्हाट्स इंपॉर्टेंट राइट नाउ. पर पहली चीज मैं ये खत्म होने के बाद आई एम गेटिंग ऑन माय सेकंड शूट सेट, आई एम सो एक्साइटेड. आपने प्रोजेक्ट्स के बारे में बताइए जिसमें हम आपको जल्द देख सकेंगे. ऑब्वियसली जब कोई आगे प्रोग्रेस हो रहा था, अभी सब बंद हो गया है, तो अभी कोई काम के बारे कुछ बात नहीं कर रहा है, तो कुछ साइन नहीं हुआ है अभी, पर होने ही वाला है एज सून एज आई एम आउट ऑफ हियर, फिर आपको पता चलेगा, फिर हम वापस इंटरव्यू करेंगे. जब मैंने आपका लास्ट टाइम इंटरव्यू किया था, तो मैंने आपसे सवाल किया था बिकॉज आपका जो कैरेक्टर फिल्म में उसको लोग जज कर रहे हैं बिकॉज शी कम्स फ्रॉम अ स्मॉल टाउन. तो आपके साथ कभी ऐसा हुआ होगा कि बिकॉज बहुत लोगों को लगता है कि जिनकी प्रिविलेज अपब्रिंगिंग होती है उनकी सक्सेस नहीं होती है, तो आपने भी बताया था कि कैसे आपके टीचर आपको जज करते थे, दैट रियली रियली ब्रोक योर हार्ट एंड यू नो बहुत इंप्रेशन चीज होती है स्पेशली फॉर टीनेजर्स बिकॉज आप खुद ढूंढ रहे थे उस समय. मतलब किसी तरह से चीज़ से आपको शेप किया है कि मतलब वो चीज़ अभी भी दिल में अटकी हुई है एंड दैट यस यस बिकॉज मैं बहुत डिफेंसिव हो जाती हूँ ऐसे बातों में. आप रियलाइज करेंगे स्टार्टिंग ऑफ द इंटरव्यू आल्सो आई सेड पीपल थिंक दे नो मी यू नो. मैं बहुत बिफोर समवन पॉइंट्स द फिंगर मेरे को बताना है कि नहीं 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 मेरा ये प्रिविलेज से नहीं है बिकॉज इट्स लिटरली हर टाइम स्कूल में हर यू नो लेवल पे ओ ऑफकोर्स यू तो हैड इट इजी यू तो. और अभी पिक्चरों में भी मेरा यही हो रहा है ऑफकोर्स ओ शी स्ट्रगल यार राइट स्ट्रगल. आई सेड यू जस्ट शट अप, लाइक मेरे को लिटरली माइक्रोफोन पे जाके बोलना है शट अप, यू नो कि लोगों को लगता है पीपल आर जस्ट क्विक टू जज. और मेरा ये अभी अंदर हो गया कि मैं बहुत डिफेंसिव हो जाती हूँ और मैं जल्दी से जस्टिफाई करना चाहती हूँ कि लिसन लिसन आई स्वेयर आई वर्क आउट आई स्वेयर मेरे लिए ईजी नहीं था, पर ऐसे लोग पागल हो जाएंगे, मैं तो पागल हो जाऊंगी अगर मैं ये करती रहूँ, यू नो. एंड पीपल टेल मी सिंग लिसन अपना काम करो, जो लोगों को कहना है कहने दो, ऐसे नहीं, बट लोगों को यू नो पता होना चाहिए कि आई वर्कड हार्ड. सी नो इट्स नन ऑफ एनीबॉडीज बिजनेस, यू नो यू वर्कड आउट बस दिखेगा. तो आई गेस हाँ मेरा थोड़ा ये है अंदर कि मेरे को हर टाइम पॉइंट प्रूव करना है कि नहीं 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 आई प्रॉमिस प्रिविलेज का की बात नहीं है, पर यू नो व्हाट जिसको जो सोचना है सोचेंगे एनी वे. सो आई थिंक मैं अभी ये सीखूंगी. आकांक्षा लेट्स कम टू अ फन पार्ट. मैंने ऐसे सुना है, आप मुझे बताइए कि ये सच है कि नहीं, कि जब आप लोग सिक्स्थ या सेवन्थ स्टैंडर्ड में थे तो आप आगे और आपका ग्रुप ने डाइटिंग शुरू की थी और आप लोग इतने ज्यादा कि आप लोग बेहोश हो गए थे. इज दिस ट्रू?
हम क्योंकि हम रबिश करते थे, वो डाइटिंग कभी नहीं था, हम फ्रूट्स खाते थे 2-3 दिन और फिर नहीं खाते थे क्योंकि हमें कोई आइडिया नहीं था और हमको वो हीरोइन बनना है, स्टूपिड स्टफ. पर आलिया का बोलता है वो फेंट होती रहती थी, इट हैड नथिंग टू डू विद डाइटिंग, शी वाज ऑलवेज फेंटिंग. सो यस, वी ट्राइड ऑल द स्टूपिड डाइट्स इन द वर्ल्ड और सब कुछ किया है, पर हाँ हुआ है. हुआ है एक बार. So how did you, मतलब आप अपनी like workout अपने proper वाला कहते हैं healthy workout, healthy diet कब शुरू किया? Because you know कोई कुछ भी कहीं industry में you have to look a certain way. Nobody can deny it. इतना भी productivity में डालती है, heroine वही बनती है, जो पत्नी से होती है अच्छी सी दिखती है. Correct. I think जब हम college से you know pass away and then we start going to professionals, अभी हम 15-16 के, हमको क्या लगता है वो fruit salad खाएंगे पूरी दिन, you know rubbish, like कुछ भी हम कर रहे थे. I think 12 साल के बाद हमने gym join किया. I don't think we went to a nutritionist for a while. I think वो आलिया गई after student, मैं भी I started going to a nutritionist just 2-3, 3-4 years ago. तो हाँ तब फिर you know professional advice और opinions मिले and we said oh okay fruit salad is not the answer. Understood. So yeah, that is amazing. आप finally you know healthy हैं and you're working out. I can like you know people tell you know you really work hard on your body because like you know you're not that blessed उतना body wise आपको जल्दी fat चढ़ता है if I'm not wrong, right? Yes, I was a sweet chubby baby and I've always been chubby. तो मेरा बहुत टफ जर्नी था और स्पेशली मूवी के लिए वेट गेन और करना और फिर वो लूज करना. आई वाज कि मेरे को लाइक ये कब होने वाला है मेरे लिए, पर आई हैव जॉइंड अ फैब कोच और सब उनकी ब्लेसिंग है लिटरली. आलिया का क्या रिएक्शन था आपकी परफॉर्मेंस देखने के बाद? ये आप रोए थे जब स्टूडेंट का ये ट्रेलर लॉन्च हुआ था, तो आप रोते रोते गए थे बिकॉज़ यू वर सो हैप्पी. व्हाट वाज हर रिएक्शन? सेम, शी क्राइड वेरी मच. यू नो बेसिकली स्क्रीनिंग के बाद सब मेरे घर आए थे, तो मैं और वो गाड़ी में बैठे एंड लाइक उसने बस लो डाउन दिया कि व्हाट शी थिंक्स दिस एंड दैट. फिर सेकंड डे वापस मेरे को मैसेज कर रही थी, यू नो के आई एम सो प्राउड, और जो भी लोग उससे मैसेज कर रहे थे मेरे बारे में, मेरे को स्क्रीनशॉट्स भेज रही थी. So it's just I can understand what she felt because I've been feeling it my whole life for her, you know. So yeah, it was, she was happy. I made her proud. जब आप जैसे ना dream करते हैं कि हम actor बनेंगे and all that, जब finally वो हो जाता है, क्या वो feeling उतनी ही अच्छी होती है जितनी सोची होती है? उल्टा. ओके, आई स्वेयर, क्योंकि यू कांट रजिस्टर इतना कि क्या हो रहा है. लाइक जैसे मैंने बोला, जब गुरफतेह और मैंने पिक्चर पहली बार देखी, यू वुड इमेजिन दो लोग कूद रहे हैं, नाच रहे हैं, ये हम दोनों ऐसे देख रहे हैं, लाइक वी आर ज़ोन्ड आउट. उसके बाद ट्रेलर लॉन्च के बाद मेरे को कुछ समझ नहीं आ रहा था, मैं घर आके आई वाज लाइक ओके तो क्या अभी क्या हो रहा है, लाइक. और आई रिमेम्बर एक पोर्टल ने आर्टिकल लाइक मेरा पिक्चर लिखा था, गिल्टी लीड एक्ट्रेसेस कियारा एंड आकांक्षा समथिंग समथिंग. And I said, oh my God, lead actress, lead actress. Like, I couldn't understand it. So, I think because itna sara ho raha hai, you can't really register it. So, yeah, it was overwhelming. Aur mera aur tha ki jab release ho raha tha, hum promotions kar rahe the. So, mereko वैसे भी I was running in and out of promotions, not sleeping. So, time hi nahi mila, you know. Phir 2-3 din baad, I was like, फॉलोअर्स बढ़ रहे हैं, लोग कॉल कर रहे हैं, डायरेक्टर्स मेरे को कॉल कर रहे हैं, क्या हो रहा है, am I an actress? Like, has it happened finally? So, yeah. Okay, Akansha, because आपने अपनी फर्स्ट फिल्म अब कर दी है, आपने एक्टिंग मतलब आप एक्टिंग स्कूल भी गए थे सीखने, इस टाइम पर आपको क्या लगता है कि आप ऐसा कौन सा इमोशन है जो सबसे अच्छा आपको लगता है कि बहुत अच्छे से परफॉर्म कर सकते हैं, एंड ऐसा कौन सी चीज आपको लगता है कि मुझे अभी भी थोड़ा सा इस पर काम करने की जरूरत है एज एन एक्टर? I think देखो मैंने बस जो रेंज मैंने पहली पिक्चर में किया है, आई जस्ट नो दैट कि मैं वो कर सकती हूँ. जो मैं नहीं कर सकती, आई डोंट नो, बट आई फील कि मैं कॉमेडी लाइक समथिंग लाइक पीपल बोलते हैं एंग्री होना और ईजी है हंसने से, यू नो आई मीन, लाइक दैट नेचुरल कॉमिक फ्लो एंड टाइमिंग, आई फील मैं ज़्यादा उस पर वर्क कर सकती हूँ. आई थिंक everything mein I don't think I've aced anything, like my time mein guilty jab bhi time pass maine scenes dekhti hu and I'm like oh I could have done that better. So I think it depends ke director kya chahiye, ko kya chahiye, script ko kya chahiye, and you keep working harder and you keep trying to better yourself. Yeah, Shanti, how did you celebrate the success of Guilty?
वी द सेकंड डे जब रिव्यूज आने लगे और यू नो मैसेजेस आने लगे वी रियलाइज की ओके वी गॉट अ विनर और करण ने हम सबको मैसेज किया आई होप यू आर एंजॉयिंग योर लव एंड सक्सेस एंड सो वी रियलाइज ओके मींस वी आर गुड और हम सब रुचि के घर पे गए थे हमारे डायरेक्टर के घर पे वी पॉप टू शैंपेन फोटोज ली दिस आई पुट ऑन माय इंस्टाग्राम आल्सो दैट वाज दैट वन डे ऑफ सक्सेस लाइक हैप्पीनेस एंड देन उसके बाद आई थिंक बैक टू वर्क या बैक टू ग्राइंडिंग अवे व्हाट्स द नेक्स्ट थिंग हैपनिंग या बट वी ऑल आर इन आवर ओन वे सेलिब्रेटिंग इट लाइक Guys, it's still number 7. Guys, it's still number 5. Like, we are all obviously still happy and excited. So, वो तो चल रही है. मेरे को याद है कि आपने एक टीवी पर भी एक लाइफस्टाइल शो होस्ट किया था, राइट? So, वो एक्सपीरियंस कैसा था? वो बहुत कूल था और वो मेरा पहली बार कैमरा में था. लास्ट ईयर ओनली. लास्ट ईयर ही था ना? हाँ, exactly. लास्ट ईयर ओनली. So, I didn't know anything about camera, camera angle, this, that. Karma, my director, me ko bol raha hai ki, oh, it's a this, it's a that. And I was like, what are these words? And I'm Googling them. Because I didn't know what any of that meant also. Mera pehli baar set pe tha. So it was perfect because it was 1 month before Tere Don hai na. To mera thoda camera ke saath, you know, experience ho gaya. And then Naina ho gaya. Aur uske ek mahine baad the film. So it was like it all fell right back after each other. So I think everything was a little learning for the next thing. Thank you so much for talking to us, Kanika. Thank you so much. That you're a very genuine person. Stay like this. Don't like let success change that. never. Thank you so much. You're so sweet. Okay, bye.